بسم الله الرحمن الرحيم پہاڑی زبان آسانی پہچان مری تسن نمائندہ ظہیر احمد عباسی اج اپنی لائیو بیٹھک نمبر 17 ملک پاکستان وچ یکم محرم الحرام عالم اسلام نے وچ بسنے والے تمام پراں کی مسلمان پراں کی نیا اسلامی سال مبارک ہوئے اور محرم یکم محرم شہادت نتیاڑا سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اور دنیا بھر چا لوگ جاننے کے مڑا بیٹھک نمبر 17 مڑی بیٹھک نے وچ اپنے علاقے نے کلچر اپنے علاقے نے روایات اپنے علاقے نے سسٹم لیکن چونکہ آج محرم میں اس مناسبت نال اجنا پروگرام میں انتہائی شکر گزار ہاں اپنی ٹیم نے تمام ارکان کہ جناب فرخ عزیز عباسی صاحب اس طرح اپنے کیمرے نے پیچھے کاظم ہارون بھائی مڑے کول بیٹھے سرپرستی مڑی کرنے اور جناب نعمان بھائی اور اماد سکندر بھائی رستے وچا اشنے پے مڑے مہمان حضرات میں کس کس نے شکریہ ادا کراں بلبل کوہسار فخر کوہسار بلبل پاکستان جناب قاری افتخار صاحب رشنے وچ پھسے اشنے کچھ منٹ وچ انشاءاللہ کچھ دیر وچ وہ بھی پہنچے سن میں انتہائی شکر گزار ہاں جناب حافظ قاری مولانا عمران اشرف عباسی صاحب نا کہ اج پہلی دفعہ ملاقات اور ماڑی لائیو بیٹھک نے وچ پہاڑی زبان اساں نے پہچان گروپ کیو اعزاز حاصل آ کہ اللہ پاک اساں کی او لوگ او ٹیلنٹ دتا میں شکر گزار ہاں عمران قمر عباسی صاحب پرسوں میں کی نے ترسوں اپنے گھر بلایا ملک پاکستان نے نمور ثنا خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماڑی ملاقات کروائی اور اتھوں انہوں نے پروگرام کیتا دنیا بھر وچ جس طرح سرایا گا کیونکہ اللہ نہ اور اللہ نے نبی نہ تو مزہ ہی مزہ میں شکریہ ادا کر رہا ہوں جناب قاری تنویر عباسی صاحب نہ کہ ہمیشہ جس ویلے بھی پہاڑی زبان اسا نے پہچان نے جس پروگرام وچ بھی میں بلائے واللہ میں ہمیشہ اپنے دل نے اتھا گرائی نہ گل بنانا کہ یہ ماڑی عزت نہ معاملہ نہ بلکہ ماڑی ماں بولی زبان پہاڑی زبان اس نے ترویج کرنیا اللہ تعالیٰ ایسی مہربانی کی تھی کہ جس ویلے اہل علم علماء ثنا خان مصطفیٰ جس ویلے اے لوگ ماڑے گروپ کی ماڑی کوششاں کافشاں کی تعریف کرنے دے یقیناً حوصلہ اور دل بڑا ہونا کہ اللہ تھوڑا لکھ لکھ شکر ہے اور یو کریڈٹ دنیا بھر نے وچا اسا کی دیکھنے سننے والے پرانا اعزاز آ میں ہمیشہ نی طرح اپنے پروگرام نے باقاعدہ آغاز اور اج یکم محرم الحرام اسلامی مہینے نا جمعہ نا تیڑا اللہ کیا کیا برکتاں اسا کی تو دتیاں میں اپنے پروگرام نا باقاعدہ آغاز اللہ نے پاک کلام نال جس نے دعوت میں دینا ہے جناب قاری تنویر احمد عباسی صاحب کی کہ تلاوت کلام پاک تلاوت قرآن مجید والفرقان الحمید بہت شکریہ قاری تنویر صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فإن مع العسر يسرا مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب
وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون والتين والزيتون وتور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم جزاك الله ما شاء الله اس دوران بلبلے کوثر فخرے کوثر جناب قاری افتخار عباسی صاحب ساڑی بزم نے وچ تشریف آندا نے میں شکر گزار ہاں اور میں ہمیشہ اس چیز کی سمجھنا کہ یہ ساڑے پہاڑی زبان اساں نے پہچاننے گروپ نی عزت نا معاملہ وا کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی زندگیاں وچ علم و عمل وچ برکت عطا فرمائے کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی مہمان حضرات سارے تشریف رکھو کر صاحب بسم اللہ مجھے پہنچے ٹھیک ہے خرید بھی اللہ میں ہمیشہ انہوں نے کہ تھوڑی کڑی کڑی نعمت نا شکر ادا کراں مڑے تمام مہمان حضرات آئے اور میں شکریہ ادا کرنا تمام مہمان حضرات نا اور میں اس تو بعد بلا تاخیر چونکہ مڑا ٹائم ٹوٹل ڈیڑھ گھنٹہ نا مہمانہ نی تعداد اللہ پاک نے مکی دیتی ہوئی زیادہ ہی اور میں بغیر کوئی ٹائم ضائع کیتے جناب عمران قمر صاحب کی دعوت دساں کہ او حمد پڑھن اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرن بہت شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کا یہ بیٹھک یکم محرم الحرام کے حوالے سے خصوصی پرام کے لیے بھائی زید صاحب نے سنخانہ مصطفیٰ کو دعوت دی ہے
मैं बहुत मशहूर हूँ जनाब, हमारे इस पहाड़ी ज़बान की पहचान जो जिनने करवाई और इस सोशल मीडिया पर ये काम कर रहे हैं, हमारी इस पहाड़ी ज़बान से काम करने, मैं इन्हें जही साहब ने खुशी बड़ा शुक्र अदा करना है। इन्होंने कावश नाल बहुत ज़्यादा प्रोग्राम होने लगे और इन्होंने रात दिन ही मेहनत और बड़े मुखलस साथी है साढ़े, और अक्सर इन्हों सा बहुत ज़्यादा जी गली बाजारने और मुकाम पर गुजरिया, और इनके साथ साथ जो है ना कारी इफ्तिखार अब्बासी साहब जो हमारे इस खिता को सार की नात की दुनिया में पूरे पाकिस्तान में पहचान हैं, और जो इनकी टीम है जहीद साहब के साथ, उन सब का मैं मशहूर हूँ। तो ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा क्योंकि आप जितने सामीन हैं वो सुनना चाहते हैं, जो प्रोग्राम के हवाले से मौजू है उसके ऊपर ही आते हैं। तो हमसे बारी ताला के दो तीन इशार पेश करूँगा और दो तीन से नात के और यकम मरम के हवाले से तुम्हारे रजा का नाम भी आ जाए और तमाम हसैन का, तो उस हवाले से इशार पढ़ूँगा। हमसे बारी ताला के चंद इशार समाज कीजिएगा। शार कहता है उसकी नहीं इब्तिदा है, उसकी नहीं इंतहा है, उसकी नहीं इब्तिदा है, उसकी नहीं इंतहा है, अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह मेरा बड़ा है। आदम को आसमां से, आदम को आसमां से धरती पे लाने वाला, आदम को आसमां से धरती पे लाने वाला, ईसा को आसमां पर जिंदा उठाने वाला, जिंदा उठाने वाला, हर चीज पे वो कादिर, हर शे का वो खुदा है, अल्लाह बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है, अल्लाह मेरा बड़ा है। और मुख्तसर हमदे बारी ताला के दार बाद, उस दिन भी मैंने कलाम पढ़ा था, उसके दो तीन इशार पढ़े थे, तो वही कलाम पढ़ता हूँ। उसके चंद इशार मरूफ ज़माना कलाम है, करीब साहब बहुत कलाम है। शायर कहते हैं हरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे, हरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे, अगर तैबा को जाओगे तो आना भूल जाओगे, हरा गुंबद जो देखोगे ज़माना भूल जाओगे, अगर तैबा को जाओगे तो आना भूल जाओगे। और शायर चांद सितारों की तरफ मुखातब होके उन्हें कहता है ना इतरा हो ज्यादा चांद तारो अपनी रंगत पर, ना इतरा हो ज्यादा चांद तारो अपनी रंगत पर, ना इतराओ ज्यादा चांद तारो अपनी रंगत पर,
मेरे आका को देखोगे चमकना भू जाओगे, मेरे आका को देखोगे चमकना भू जाओगे। हरा गुंबद जो देखोगे जमाना भूल जाओगे। और शायर कहता है तुम्हारे सामने होगा कभी जो गुंबद खजरा, तुम्हारे सामने होगा कभी जो गुंबद खजरा, नजर जम जाएगी उस पर हटाना भूल जाओगे। हरा गुंबद जो देखोगे जमाना भूल जाओगे। और इस्तेसार के साथ इस कलाम का आखिरी शेर शेर कहते हैं अगर तुम गौर से मेरे नबी की नात सुन लोगे, अगर तुम गौर से मेरे नबी की नात सुन लोगे, मेरा दावा तुम गाना बजाना भूल जाओगे, मेरा दावा तुम गाना बजाना भूल जाओगे। और आखिर के मैं पंजाबी कलाम के दो तीन इशार पढ़ के इजाज़त चाहूँगा क्योंकि मेहमान हज़रात भी बैठे हुए हैं। बहुत ही मरूफ ज़माना कलाम है मेरे नए आने वाले माजू समीन। शायर कहते हैं आका दी मोहब्बत दा, आज दुनिया की मोहब्बत करके बंदा इजहार करके बड़ा फख्र करता है, तो शायर कहते हैं आका दी मोहब्बत दा इजहार बड़ा सोना, आका दी मोहब्बत दा इजहार बड़ा सोना, ओदे नाल दियारां दा है प्यार बड़ा सोना, ओदे नाल दियारां दा है प्यार बड़ा सोना, मेरे आका दी रोजी दी हर बात निराली है, मेरे आका दी रोजे दी हर बात निराली है, गुंबद खजरा दा मीनार बड़ा सोना, ऐ गुंबद खजरा दा मीनार बड़ा सोना सोना, ऐ गुंबद खजरा दा मीनार बड़ा सोना। और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फारूक आज़म की तरफ उनके ऊपर शहर ने इशारा लिखा, शहर कहता है उस रोज़ दे विच डेरा सिद्दीक उमर दाए, उस रोज़ दे विच डेरा सिद्दीक उमर दाए, उस रोज़ दे विच डेरा सिद्दीक उमर दाए, सुने कमीली वाले दा सुने कमीली
वाले दा मजार बड़ा सोना, सोने कमली वाले दा मजार बड़ा सोना। और हम अहले बैत और सहाबाए किराम को दोनों को मानने वाले हैं और उन दोनों के ऊपर शेर पढ़ते हैं और दोनों हमारे ईमान का जुज हैं। और शेर कहते हैं अहले बैत के भी और साहब रसूल के ऊपर भी शेर मुश्तरका पढ़ता हूँ। हसने नीवी प्यारे ने, हसने नीवी प्यारे ने प्यारा मुआविया भी, हसने नीवी प्यारे ने प्यारा मुआविया भी, हसने नीवी प्यारे ने प्यारा मुआविया भी, सिद्दीक उमर उस्मान, सिद्दीक उमर उस्मान करार बड़ा सोना, आका दी मोहब्बत दा इजहार बड़ा सोना। और आखिरी दो शेर पढ़ के जाना चाहूँगा कि बंदा दुनिया की जितनी भी महफिलें होती हैं और सुन सुन के और कर करके थक जाता है। और शेर क्या कहता है, दुनिया दिया महफिल तू बंदा अकी विच जांदा है, दुनिया दिया महफिल तू बंदा अकी विच जांदा है, ऐ जिक्र नबी हरदम, ऐ जिक्र नबी हरदम हर वार बड़ा सोना, लख जुलम करन जालिम गल कुफर दी मन दानी, लख जुलम करन जालिमी गल कुफर दी मन दानी, ततिरे तिते ततिरे तिते हमिशीदा इनकार बड़ा सोना, ततिरे तिते हमिशीदा इनकार बड़ा सोना, ततिरे तिते हमिशीदा इनकार बड़ा सोना। माशाल्लाह जी, इस दौरान ये माड़ी टीम माशाल्लाह जनाब अमाद सिकंदर साहब, नुमान भाई और एमडीएफ ने सर साकिब साहब आज पहली दफ़ा मड़ी, या सर साकिब साहब या बैठक नंबर 17 या आज तुम पहली दफ़ा मड़ी बैठक च आयो टलनिया था ग्राइया नाल तुसें खुश आमदीद। जनाब असनाद बेटा तू आए हैं, मैं समझ रहा कि यो पहाड़ी जबानी इज्जत ही और जिस तरह तुसा इस माड़ी बैठक की रौनक बख्शिया इंशाल्लाह दुनिया भर में देखने वाले भ्रा और समझने के क्या यो मतलब जड़ा ना तुसा इज्जत एहतराम की थी। मैं चूंकि मुकर्रीन मड़े मेहमान बहुत है अपने मेहमानों को आखसा के कर इफ्तार साहब तुसा जरा अगे थोड़ा प्रोग्राम भी चलाओ और बेशक दावत करी सभी दियो मैं देने। अच्छा इन्हें बात फिर बुलासा। मैं इस वेले अपने मेहमान जनाब कारी इमरान साहब, कारी इमरान अशरफ साहब माशाल्लाह पहाड़ी जबानी महफिल च आए और मैं उन्होंने दिल नहीं था गाराइया नाल मैं उन्होंने शुक्रिया भी अदा करना पूरी अपनी टीम की तरफा, अमाद सिकंदर भाई, नुमान भाई, साड़ी पूरी टीम इतने बैठी है जी, अस पूरे ग्रुप की तरफा दुनिया भर में देखने सुनने वाले पुरानी तरफा तुसने शुक्र गुजार हैं और अस तुसें की दावत देने के तुस पहाड़ी जबान आह हमद और नातिया कलाम। अमाद सिकंदर भाई आने के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बड़ी खुशी हुई कि पहली दफ़ा पहाड़ी जबान आसानी पहचान जेर चाचूनी पुरखलूस दावत पर इतना हाजरी ना मौका लबा और मरीने इस प्लेटफॉर्म और पहली दफ़ा
तो साने सामने अपना एक कलाम पेश करने की सआदत हासिल हुई। सब से पहले तो मैं सारे ने शुक्र गुजार हाँ कि अदना आजिज़ बंदे की तुसा मौका फराहम किया। अल्लाह ताला तुसानियां सारियां काविशां मेहनत अपने बारगाह लई कबूल मंजूर फरमाए। अमदे बारी ताला ने एक दो शेर उसके बाद नात पढ़ सा। तेरे पाक नाम पे खुदा मेरा तन फिदा, मेरा मन फिदा, मेरी रूह फिदा, मेरी जान फिदा, मेरे बाप और मेरी माँ फिदा, तेरी बंदगी मेरी आरज़ू, अल्लाह जल्ला जलालुहु, अल्लाह जल्ला जलालुहु, अल्लाह जल्ला जलालुहु। तेरा एक ही दस्तूर है, तू निहां है तू सतूर है, हाँ इतनी बात जरूर है, तू जरूर है, तू जरूर है, ननिगाह करम की फेर तू, अल्लाह जल्ला जलालुहु, अल्लाह जल्ला जलालुहु, अल्लाह जल्ला जलालुहु। नबुवत में रिसालत में सदाकत में शुजात में, नबुवत में रिसालत में सदाकत में शुजात में, उठे जिस सिमत भी नजरे उन्हीं को मुल्तहा पाया, नबुवत में रिसालत में, कहा आदम ने में खुल दे भरी से हो के आया हूँ, कहाँ आदम ने मैं खुल दे बरी से हो के आया हूँ, वहाँ तूबा के हर पत्ते पे नामे मुस्तफा पाया, वहाँ तूबा के हर पत्ते पे नामे मुस्तफा पाया, उठे
जिस सिम ते बेनजरे उन्हीं को मुल तहा पाया नबुवत में रिसालत में। फर्श के चांद की उंगली उठी जब अर्श की जानिब, फर्श के चांद की उंगली उठी जब अर्श की जानिब, वहाँ का चांद तामीलन, वहाँ का चांद तामीलन दो टुकड़ों में बटा पाया, वहाँ का चांद तामीलन दो टुकड़ों में बटा पाया। उठे जिस सिम ते भी नजरे उन्हीं को मुल तहा पाया नबुवत में रिसालत में। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शान में दो तीन शेर कहूँगा वक्त के इख्तसार के साथ। कलाम आपने पहले सुना होगा, हर शेर में एक तारीख छुपी है, हर शेर में एक पूरा वाक़या छुपा है, तवज्जो कीजिएगा। हमायत में जिसकी उतर आया कुरआन, अल्लाहु अकबर वो हजरत उमर है। हमायत में जिसकी उतर आया कुरआन, अल्लाहु अकबर वो हजरत उमर है। शहे अम्बिया को नजर आई जिन में सिफाते पयंबर वो हजरत उमर है। शहे अम्बिया को नजर आई जिन में सिफाते पयंबर वो हजरत उमर है। दुआएं जो आदम ने मांगी थी रो कर हमारे नबी का वसीला था उनमें। दुआएं जो आदम ने मांगी थी रो कर हमारे नबी का वसीला था उनमें। हमारे नबी ने जिन्हें रब से मांगा दुआओं में रो कर वो हजरत उमर है। हमारे नबी ने जिन्हें रब से मांगा दुआओं में रो कर वो हजरत उमर है। दिया जिसकी फौजों को दरिया ने रसेता वो मूसा खुदा के पैगंबर थे लेकिन। दिया जिसकी फौजों को दरिया ने रसेता वो मूसा खुदा के पैगंबर थे लेकिन। गया जंग लड़ने, वाक्य पे गौर कीजिएगा। गया जंग लड़ने जो पानी पे चल कर वो था जिस कलश कर वो हजरत उमर है। शहे अम्बिया को
नजर आई जिन में सिफात पयंबर वो हजरत उमर है न सिद्दीक जैसी इमामत किसी की न हैदर के जैसे नमाजें किसी की न सिद्दीक जैसी इमामत किसी की न हैदर के जैसी नमाजें किसी की मगर याद करता है शिद्दत से जिसको नबी का वो मिंबर वो हजरत उमर है शहे अंबिया को नजर आई जिन में सिफात पयंबर वो हजरत उमर है। और आखिरी शेर है नहीं साथ छोड़ेंगे, और हमारा अकीदा भी यही है नहीं साथ छोड़ेंगे महशर के दिन भी मुहम्मद की खिदमत में हाजिर रहेंगे नहीं साथ छोड़ेंगे महशर के दिन भी मुहम्मद की खिदमत में हाजिर रहेंगे वहाँ पर जो आका को भर भर के देंगे कटोरों में कौसर वो हजरत उमर है शहे अंबिया को नजर आई जिन में सिफात पयंबर वो हजरत उमर है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत कलाम, पहले हमनी शक्ल विच फिर नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बाद हज़रत उमर ने शान विच बेहतरीन खराज अकीदत पेश किया तुसा। और मैं समझना हाँ कि जो लोग इतने बैठे हुए या बाहर बैठे हुए वो यकीनन एक कीमती लम्हात जड़े वे उन्होंने बराकात समेटने हो सन। मैं यकम मुहर्रम ना मामला वह या दस मुहर्रम ना वह मुहर्रम के नाल जड़े जुड़े हुए तमाम तर वाकियात साड़ी इस्लामी तारीख ने इस बैठक ने जरिए मैं एक पैगाम देना चाहना हाँ और बिलखसूस अपने नौजवाना पहाड़ी बैल्ट ने नौजवाना की पैगाम देना चाहना हाँ कि जल्द असा नया साल मनाने या 17 रमज़ान उल मुबारक होएगा या यकम रमज़ान उल मुबारक होएगा 10 मुहर्रम ना त्याड़ा वह या यकम मुहर्रम ना त्याड़ा असा नी नौजवान नस्ल की पता होना चाहिए कि इन्ना तारीख ये जितनिया तारीखा या इस नाल सड़े केड़े इस्लामी वाकयात जुड़े हुए केड़िया केड़िया सड़िया जड़िया तबर्रक हस्तियाँ या उन्होंने जिंदगी इस नाल वाबस्ता ही असा की 14 अगस्त भी याद रहना 6 सितंबर भी याद रहना असा की करारदाद पाकिस्तान ना त्याड़ा 23 मार्च भी बड़ा याद कराया गशना और सैलीब्रेट भी कराया गशना। लेकिन मैं मुबारकबाद पेश करना है ज़हीर अहमद अब्बासी साहब तुसा की और पूरी पहाड़ी जुबान असानी पहचान नी जड़ी बैठक की और इसकी तरतीब दिते वाली टीम की कि तुसानी तवसत नाल आज इस पहाड़ी बैठक विच जड़े बच्चे वे सड़े सुनने नौजवान सुनने बड़े सुनने उन्हें की पता लगना कि मुहर्रम नाल सड़े जड़े इस्लामी वाकयात जुड़े उन्होंने अहमियत क्या ही यो क्रेडिट तुसा की गशना तुसा की मुबारकबाद पेश करना है। दो हस्तियाँ हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो जिस तरह कारी साहब अपने अशार ने विच भी फरमाया कि एक चीज़ ही कोई भी उमंगी तलबी असा अल्लाह कोला मंगने हैं अल्लाह असा ही अता करना तो एक वो चीज़ ही जिसी अल्लाह ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंगने और दुआ विच मंगने कि या अल्लाह मिगी उमर चाहिए हो उस हस्ती उस इंसान ना रुतबा उस साबी रसूल नी जड़ा मकाम आ क्या उसी तुस अंदाजा कर के वह उमर जिन्हों ना असा ना तक किन्ने मुख्तलिफ मकामात पर
उन्हें जड़ा रूल किया मुसलमाना की, उन्होंने जोड़े 12 साल की हुकूमत ने उन्होंने जी तारीख ही उस अक्सर अस ना किन्ने, लेकिन उन्हें जोड़े इकदाम उठाए जिस तरह की उन्हें हुकूमत की, जिस तरह उन्हें इंसाफ ना बोल बाला किया, अस जल उन्हें चीज़ा देखने तो अस कि अपने आप देखी फिर मायूसी होनी कि असा उम्र नहीं अदालत नहीं तो गल बाने, उन्होंने अदल नहीं तो गल बाने, लेकिन साढ़े अपने कारनामे उसने बिल्कुल बराक्स होने। दूई शख्सियत आली मरतबत इमाम हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हो, उन्होंने भी मिसाल हजरत उमर ने बिल्कुल मुकाबल ली कि वह दोए बंदे वे दोए हस्तियां ही जिन्हें कदे भी जुल्म ने खिलाफ खामोशी इख्तियार नहीं की। और हजरत हुसैन ने भी वह मकाम आ कि जल्द उन्हें डिठा कि तागूत सिरा पर चढ़ीगा, इस जड़ी इस्लामी सल्तनत ही वह टुकड़े टुकड़े होने ही पी, इस्लामी इकदार की पाश पाश करने पे, तो उन्हें भी फिर हक ना अलम बुलंद करी तो यजीद ने मुकाबले खड़े हो गए। जिस तरह हजरत उमर नी शख्सियत ने अंदर उन्होंने तबीयत ने अंदर एक सख्ती सी जड़े एक्टिवनेस सी, वह चीज़ हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला उन्होंने अंदर भी शामिल सी। मैं ये तारीखा भी यकम मुहर्रम और 10 मुहर्रम की ज़्यादा फर्क ना, लेकिन इन दोनों शख्सियत तुसा मुताला करा तो इन दोनों शख्सियत ने अंदर जड़ी तड़प सी जड़ा जज्बा सा उसने अंदर भी तुसा की ज़्यादा फर्क नज़र ना आशना कि जुल्म ने खिलाफ खड़े होने वाले नाइंसाफ़ी ने खिलाफ बोलने वाले और सामने मैदानी चची तो उन्हें आज तक जड़ी इस्लामी तारीख ही अपने आप की मनवाई छोड़िया और इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद यो इकबाल एवं ने साया। तो मैं तमाम तर जितने भी नौजवान असा की लाइव सुनने उनकी यह गुजारिश कर सा कि अस जितनिया भी इतने नज़मा पढ़ने नाता पढ़ने साहबा इकराम की तारीख की असा कोट करने तो उसकी अपनी जिंदगी भी शामिल करा, अपने जो नौजवान है उनकी भी दसा कि इस तारीख नाल 10 मुहर्रम नाल सड़ी इस्लामी तारीख ही वह किस तरह जुड़ी हुई, यकम मुहर्रम नाल अस किस तरह जुड़े हैं। और हजरत उमर नी शख्सियत वह शख्सियत सी जिन्होंने दौरे हुकूमत थी बाद फितना शुरू हो गया सा, यानी तुसा उस शख्सियत की देखा कि अगर वो दीन की तरफ नज़र दौड़ाई गचै तो वो कमाल नज़र रचना, उन्होंने सियासत पर भी नज़र दौड़ाई गचै तो वो एक कमाल नज़र रचना। इख्तसार ने नाल एक पैगाम थी बाद मैं गुजारिश कर सा कारी साहब तुसा वो आने कि मैं त्रै शेर पढ़ना चाहना ठीक है। ये आने कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हो निशान विच मैं कुछ अशार पढ़ना चाहने कारी तनवीर साहब उन्हें की गुजारिश कर सा कि अशार पढ़न, उस तो बाद तुसा सारे मी पता इंतजार करने हो कारी इफ्तिखार साहब ना तो दोबारा इन्हें की दावत दे सा। माशाल्लाह जी जजाक अल्लाह, मैं इंतहाई मशकूर हाँ ज़हीर जुना नुमान भाई सिकंदर भाई काजम भाई पूरी टीम ज़हीर जुनी जिन्हें एक दफ़ा फिर मिगी अपनी इस बैठक हाजिर होने ना शर्फ दिता। अज यकम मरहमुल हराम ने हवाले नाल असा यह बैठक तरतीब दी, अल्लाह ताला असा सारे ना इतने बेना कबूल फरमाए, जेड़े असा कलाम पढ़ने अल्लाह ताला इन्होंने बनिस्बत अल्लाह ताला असा सारे ना जितने भी साढ़े साथी सुनने वाले इतने बैठे हैं असा सारे ना अल्लाह ताला साड़ी हाजरी मदीने विच अल्लाह ताला कबूल फरमाए। तो मैं बड़ी बड़ी खुशकिस्मती है कर साहब ने मौजूदगी विच एक दफा फिर मौका मिलिया तो दो त्रै शहार हजरत उमर रजी अल्लाह तआला उन्होंने निशान ने उपर पढ़ी तो इंशाल्लाह कर साहब भी फिर माइक दे सा। कर साहब बहुत एक मशहूर एक कलाम जमाना कलाम है एक अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत उसे ने दो त्रै शहार पढ़ी तो सही हजरत उमर रजी अल्लाह तआला उन्हें इस्लाम कबूल किया तो अज कल आसन ऐसी कोई गल ही गचा तो कितने खुश हो गए सारे दोस्त इस तरह साहबा इकराम भी खुश हो गए तो एक दूए मुबारक देने लगे उस अंदाज़ एक दूए मुबारक दे शायर उस नक्शे इस तरह थोड़ा खेचा कि हो तुम्हें यारो मुबारक हो उमर इब्ने खताब आया उमर इब्ने खताब आया तुम्हें यारो मुबारक हो उमर इब्ने खताब आया उमर इब्ने खताब आया खुदा से मैंने मांगा था दुआओं का जवाब आया
का जवाब आया तुम्हें या रो मुबारक हो उमर इब्ने खताब आया उमर इब्ने खताब आया। और बहुत प्यारा शेर के वो आया है तो आने दो बिछा दो पल के राहों पर वो आया है तो आने दो बिछा दो पल के राहों पर वो पहला सा नहीं लगता करो ना शक निगाहों पर वो आया है ना जान दो खुदा का इंतखाब आया खुदा का इंतखाब आया तुम्हें यारो मुबारक हो उमर इब्ने खताब आया उमर इब्ने खताब आया। और कारी साहब वो क्या थी चीज जो तुझको मेरी महफिल मिलाई है मेरी महफिल मिलाई है अचानक आज तब्दीली बताओ कैसे आई है बताओ कैसे आई है। सुनी मैंने बहन से वो जो लेकर तू किताब आया जो लेकर तू किताब आया तुम्हें या रो मुबारक हो उमर इब्ने खताब आया उमर इब्ने खताब आया। और हजरत उमर फरमाते हैं के मेरे इस्लाम लाने से ये छुप कर क्यों इबादत हो मेरे इस्लाम लाने से ये छुप कर क्यों इबादत हो ये छुप कर क्यों इबादत हो पड़ेंगे आज काबा में वो रोके जिसकी ताकत हो वो रोके जिस की ताकत हो उड़ा दूंगा मैं सर उसका कुफर का जो नवाब आया कुफर का जो नवाब आया तुम्हें यारो मुबारक हो उमर इब्ने खताब आया उमर इब्ने खताब आया। खुदा से मैंने मांगा था दुआओं का जवाब आया दुआओं का जवाब आया। बहुत अच्छा भाई माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह बहुत खूबसूरत कलाम कारी साहब। इस मुबारक महफिल ने अंदर आज ना दिन जड़ाया उसनी मुनासबत ने नाल एक तो नवे साल नी इब्तदाई और चंद दिन बाद योमे आशूर जड़ाया वो भी इंशाल्लाह असां दिखसां जिंदगी रही। जिस तरह मात भी गल की थी कि इन दिनों की जिहड़ी तारीखी अहमियत थी इन तारीखां नाल केड़ियां चीज़ां जुड़ियां हुई ओ असा की और सड़िया जड़िया अशने लिया नस्लां हियां साढ़े जड़े छोटे बच्चे वे उन्हां की पता होना चाहिए कि इन दिनों की अहमियत कही। मैं मुख्तसर जी जड़ी योमे आशूर नी तारीखी अहमियत ही मैं उस पर दो चार गल्लां करसा और उस तो बाद कारी इफ्तिखार साहब की दावत देसा। योमे आशूर नी जड़ी सब तो पहली जड़ी चीज़ ही कि आसमान जमीन कलम और हज़रत आदम अलैहि सलाम की पैदाइश जड़ी सी योमे आशूर की हुई सी। उस तो बाद हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की आसमान पर उठाया गया ऐसा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती जड़ाया और सैलाब ने अवलनाकी थी जड़ी महफूज हुई सी और योम आशूर अले रोज़ हुई सी। उस तो बाद हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जड़ा खलीलुल्ला बनाया गया और अग उन्होंने पर गुलजार हुई सी वह भी इस दिन ना वाकया
हज़रत इस्माइल अलैहि सलाम की पैदाइश ही हज़रत यूसुफ अलैहि सलाम की कैदखाने जो जी रिहाई नसीब हुई है वह भी इस रोज़ इस तिहाड़े हुई है। अच्छा हज़रत यूसुफ अलैहि सलाम और हज़रत याकूब अलैहि सलाम ने एक तवील अरसे दी बाद मुलाकात भी इस दिन हुई है। हज़रत मूसा अलैहि सलाम और इन्होंने कौम की बने इसराइल की फिरौन ने जुल्म थी जी निजात लभी है उस तिहाड़े हुई है। हज़रत मूसा अलैहि सलाम उपर तो आयत ने नज़ूल भी इस दिन वाया सा और हज़रत सुलेमान अलैहि सलाम की बादशाहत वापस जी लभी है वह भी इस दिन लभी है। हज़रत अय्यूब अलैहि सलाम की बीमारी थी निजात लभी है। हज़रत यूनुस अलैहि सलाम 40 रोज़ मछली ने पेट थी रहने पेट ही रहने थी बाद जड़े बाहर कड़े गए से इस तिहाड़े ना वाकया आखे ना मकसद यो है कि इन दिन की जी तारीखी अहमियत थी वो कितनी बड़ी हुई और असा की अक्सर इन चीज़ों ना जिक्र तस्करा आसान ने सामने ना होना बड़ा जरूरी है कि असा अपने घर अंदर इन चीज़ों ना मुजाकरा करा तस्करा करा अपने बच्चों की दसा इन इस इन दिन की जी अहमियत ही कही। अच्छा हज़रत ईसा अलैहि सलाम की जो यहूदिया ने शर्त थी जी निजात लभी है और आसमान उपर उन्होंने उरूज वाया सा वह भी इस दिन ही वाया सा। अच्छा कुरैश खाना काबा पर गिलाफ सटने होने से जरा गिलाफे काबा तब्दील होना उन्होंने सा वो 10 मुहर्रम की होना सा कुरैश ने जरा तरीकाकार है सा मैं दसना इस्लाम थी पहले वो इस दिन होना है सा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जरा निकाह सा हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नाल वह भी इस दिन ही वाया सा। और जी सब तू बड़ी जड़ी हो चुकी जड़ियाँ इस दिन की तारीखी अहमियत ही वो यो ही कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हो उन्होंने शहादत ना दिन भी योम आशूर 10 मुहर्रम ना दिन ने सा ये वो वाकियात है जेडे इसी पहले हो चुके वे। हज़रत इमाम हुसैन ने वाले नाल माद भी गुफ्तगू करी चुके वे लेकिन मैं फिर भी एक गल लाजमी आखसा कि असं बाकी सारिया गल् दसिया गिश्तियाँ एक चीज़ ने उपर असा कि यो सोचना चाहिए कि सुन्नत हुसैनी के ही जुल्म ने खिलाफ आवाज़ बुलंद करना कदें असा जुल्म ने खिलाफ ना बोलने तो असा हुसैनी ना असा यजीदी हाँ। हर वो शख्स जड़ा जुल्म करना और जुल्म ना साथ देना वो यजीदी आ और हर वो शख्स जड़ा जुल्म ने खिलाफ बोलना और जुल्म की रोकना वा वो हुसैनी आ। और जड़ी सब तू बड़ी चीज़ जड़ी आले हो उसी क्यामत ना जड़ा क्याम आ वो भी आने के 10 मुहर्रम की उसी जो मैंने दिन उसी अल्लाह पाक असा की हुसैनी लोगों में शामिल करे और अल्लाह पाक असा की यजीदियाँ ने सफ चा बहर रेंद और बहर कड़े। मैं गुजारिश कर सा जनाब कारी इफ्तार साहब की कि वो अपना खूबसूरत कलाम इस महफल की नज़र करन। कारी इफ्तार साहब बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाल्लाह एक बारी फिर असा रत्ती गली कोला बुन करम कोट ग्राउंड ने कोल एक बड़ी सनी जगह बैठे हुए सनी मजलस सनिया जगह विच सनिया लोगों ने दरमियान सजी हुई अल्लाह इसकी मुबारक फरमाए। और आज बड़ी खुशी भी आज असनी इस मजलस ने हिस्सा बनने वाले हजरात बहुत सारे मड़े नाल तशरीफ लाए हाफिज़ अफजाल साहेब मौलाना सैफुल्ला सैफी साहब ने भांजे अब्दुल वहीद साहेब और असनाल जितने नाथ खां हजरात मड़े तो पहले गुजरी चुके वे इन तो इलावा भाई हम्माद सिकंदर साहेब माशाल्लाह भाई नोमान साहब माशाल्लाह और साकिब भाई इन्होंने मजलस एक अटेंड करने की सआदत लभी बहुत खुशी हुई माशाल्लाह बासलाहियत जवान है और बड़े अपने दिल ने विच जवाना ने विच एक इनकलाब बरपा करने नी जज्बा भी रखने और सलाहियत भी रखने अल्लाह पाक इन्होंने ज़िंदगी बरकत अता फरमाए। माशाल्लाह फरख भाई असने हर मरतबा माशाल्लाह आज तो बड़ी खुशी होनी कैमरे ने पीछे खली तो असने पूरे प्रोग्राम की जिसे कवरेज देने उतने माशाल्लाह ये अच्छा असने सामने आइए बिस्कुट आए माशाल्लाह फरख भाई तुसने बहुत बहुत शुक्रिया पूरी टीम और भाई खुबैब अब्बासी साहब जमीयत तलबा इस्लाम मरीनी माशाल्लाह जम्मेदारे खत्म नबुवत ने कोर्सेज करवाने ने बीच माशाल्लाह जवाना ने बीच भाई खुबैब साहब बैठे हैं असने सामने माशाल्लाह इन्होंने वाले साहब बड़े अजीम इंसान और अपनी हम उम्र बच्चियाँ की जवाना की जोड़ी तो खत्म नबुवत ना बहुत बेहतरीन कम करने अल्लाह इन्हें ज़िंदगी बरकत अता फरमाए। जाहिद साहब असने मजलिस इज़ा बने भाई वहीद साहब है
जितने भी हजरात तशरीफ लाए हो सारे ना बहुत बहुत शुक्रिया। और बिलखसूस असनी सारी मजलस ना झूमर दुल्हा और असनी दुआइयां उन नाल मड़ी मुराद असनी जहीर चाचू अल्लाह इन्हें जिंदगी बरकत अता फरमाए। बड़ी दुनिया दुआई में इन्हें करनी, बड़ी दुनिया इन्हें की याद भी करनी, अल्लाह पाक इन्हें मेहनत की इंशाअल्लाह अजीज बराबर फरमासी। और इसी वजह तो इंशाअल्लाह या तहरीक जड़ी भी माशाल्लाह जिस तू दिखने हो ना जिस तरह मर तू पहले नुमान भाई फरमाया माद भाई के अज ने दिल ने हवाले नाल सिर्फ यो प्रोग्राम इलाके नी रिवायात तुस तक पहुँचाना सिर्फ यो या कम ना बल्कि माशाल्लाह जहीर चाचू अज इस्लामी तारीख भी अपने जवाना ने सीना तक पहुँचाने भी तहरीक ने जिम्मेदारी चाहिए भी माशाल्लाह यकम मुहर्रम उल हराम नी तारीख अज जुमतुल मुबारक न तिहाड़ा और इस नाल खास माशाल्लाह इस्लामी तारीख ना आगाज भी आ बड़ी अहम तिहाड़ा वा जरा अज जिसने भी असानी मजलस सजी हुई भी। और मैं एक अर्ज कर सा असनी इस्लामी तारीख जी शुरू होनी ना जहीर चाचू वाह हिजरत मदीना तो शुरू होनी जिस दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के की छोड़ी तो मदीने आए। जहीर चाचू नुमान भाई जरा सोचो इस गल की असा की अपना पहाड़ी बिल्ट कितना चंगा लगना पहाड़ी इलाका जिते जमे पहले जो ग्राएं असने कितने चंगे लगे लोगों की पता ना क्या जी लगने उसने लेकिन असें चंगे लगने इन्ना की अगर कोई आखे बंदा के छोड़ी गो मरी जाने बाद ना अशना कितना औखा हो गया सी इन्ना की छोड़ी तो गशना याद सतानी पिछे असने पूरी दुनिया में बैठे हुए लोग पूरा पूरा हफ्ता इंतजार करने रहने किले फरुख भाई तो जहीर भाई ऐसा की प्रोग्राम सुना सन तासा अपने इलाके ना दीदार कर सा और उसने वजह क्या है जिते बंदा पलना जमना उस जगह नाल मुहब्बत होनी ठीक है सोचने की गल आई कि असने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस जगह छोड़िया सा ना वो जगह कोई है जी पहाड़ न से वो बैतुल्ला सा बैतुल्ला की छोड़े मरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने गए और हदीस विच अशना कि वह आखिरी पहाड़ी नी चोटी जिथु बैतुल्ला आखिरी नजर अशना सा उस तू बाद नजर तो गायब हुई अशना सा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार बैतुल्ला की दिखने से हिजरत ने मौके बार बार बैतुल्ला की दिखी तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने से ओ बैतुल्ला मैं तुझे कदे नसीं छोड़ना मड़ी बरादरी और मड़ा कुंभा मड़ा मुखालिफ होया मड़े अल्लाह ने हुक्म आया मैं तां तो की छोड़ना या तो हिजरत नी तारीख जड़ी हिजरी या इस्लामी तारीख ही अफसोस नी गल आई कि असा ईसवी तारीख ईसाई हजरत ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम ने जिस दिन पैदाइश हुई या तारीख ईसवी उस दिन शुरू हुई आई उस दिन ने पैदाइश ने हवाले ने नाल पूरी दुनिया ने विच ईसवी तारीख लेकिन असन विच भी किसी बंदे पूछो तारीख केड़ी भी तो कह दसी केड़ी तारीख हिजरी दसी या ईसवी दसी ईसवी दसी हिजरी तारीख याद होनी चाहिए असने अरब ने विच माहौल थे लेकिन हजम ने विच माहौल काटा इस अस्ते मेरी पहली रिक्वेस्ट आई कि इस तारीख ने हवाले ने नाल दूसरी तारीख मुहर्रम उल आराम ना पहला तिहाड़ा वा और मुहर्रम उल आराम ने पहले तिहाड़े ने विच सैयदना फारूक आजम ने मुसल्ला रसूल ने ऊपर शहादत होनी भी हजरत उमर एक दुआ मंगने उन्हें से बड़ी अजीब दुआ ए अल्लाह अल्लाहुम्मा रज़ुकनी शहादतन फी सबीलिक ए अल्लाह मुझे मिकी अपने राय ने विच ए अल्लाह तू शहादत नाम मिकी मकाम अता फरमा वल मौत फी बलद हबीबिक ए अल्लाह दुई गल आई कि मिकी अपने नबी ने शहर ने विच मौत भी अता फरमाई सहाबा आने से कि अस उमर ने दुआ पर सोचने होने से कि उमर गल जड़ी बाना चुपड़ियां या भी तो दो दो असल असली जबाना च मुहावरा थिया ना चुपड़ियां या भी तो दो दो उमर शहादत भी मंगना और यो भी आना कि मैं नबी ने शहर विच भी मरा फरमाने 27 जिलहज्जा ने तिहाड़ा जिसल सैयदना फारूक आजम पर मुसल्ला रसूल पर अबू लोलो फिरोज मजूसी ईरानी हमला करना जहर आलूद खंजर सैयदना फारूक आजम पर इस्तेमाल करे तो हमला करना और यकम मुहर्रम उल हराम की सैयदना फारूक आजम शहीद होने तो असा की समझ अच्छी गा कि वाकयातन उमर अल्लाह ने वो बरकसीदा बंदा सा जड़ा मंगना सा अल्लाह उसकी फौरन देना सा उमर शहादत मंगी अल्लाह शहादत भी दीती उमर अल्लाह ने नबी नी शहर नी मौत मंगी अल्लाह वो भी अता फरमाई तो लिहाजा यो पहली तारीख असा की आओ पैगाम देनी भी तनवीर साहेब के मुसलमानों जवानों सारे याद रखो इस्लाम ने नाल जुड़सो तो कुर्बानी अस्त तैयार रहसो इस्लाम या फुलानी सेज नहीं आ इस अस्त से कुर्बानियां देनी पसंद आज हालात न तकाजा युवा उम्मत मुसलमान आलमी हालात बड़े अजीब तर है उन्होंने विच जवाना ने किरदार नी जरूरत आज ने जवान ने सरने ऊपर बड़िया जिम्मेदारियां
बहुत बड़िया जिम्मेदारियां अल्लाह करे असने ये जड़ी जवानी या टीमी जड़ी मुख्तलिफ उनवानात नाल कम करनी मरी प्लेटफॉर्म जड़ा मरी डिवेलपर फॉर्म MDF MDF ने नाइने ऊपर और दीगर जितने भी जवाना की तहरीक देने नियां जितनिया में तंजीमियां अल्लाह उनकी जजाए खैर अता फरमाए। मैं अक्सर आना हूं नया बड़े बड़े नेकी ने कम है लेकिन अल्लाह ने कसम इस दौर ने भी जवाना की अपनी जिम्मेदारी ना एहसास दिलाना ये बहुत बड़े अजर ना कमया ये बहुत बड़े अजर ना कमया। इस मरिया साकिब भाई के जवान हेक उठी ये सी इंशाल्लाह तहरीक बनी गई सी जवान जवान है ना जी बुढ़ा बुढ़ा वाह अल्लाह पाक तुसा सारे जवाना ने जिंदगी बरकत अता फरमाए। जहीर जचू तो फरख भाई ते चंद लोग माशाल्लाह भाई काजम साहब ने मैं ना भूली गाया ओहो असरे दिल नहीं बिच उतरने वाली शख्सियात जिन्होंने जिंदगी अल्लाह पाक बहुत बाबरकत बनाए अल्लाह पाक उन्होंने जिंदगी की खूबसूरत बनाए। काजम भाई मैं अर्ज करता हूँ मैं जड़ी पढ़ा गया नात उस वास्ता तुसने कैमरे नहीं मिकी लोड़ी वाकै नाती अयो मरी सारी दुनिया देखा ना अश्नी ना मरी नात सुनसो तवज्जो भी फरसो फरमासो मरी भी की लोग किया देखा ना अश्ने कराची तू टुरना तो लंदन तू टुरना तो कि जगह तू टुरना मरी की देखना किया हाय अल्लाह मरी अलियाओ जरा सोचा मरी की अल्लाह जड़ी हुसनो जमाल और खूबसूरतियां दीतियां ना जिले मरी ने हुसन की देखो तो उसने नाल नबी नी मोहब्बत अपने दिल चादा करो किया सुना ना जमाने दे ए रंग सारे ए मेरे महबूब ए मेरे आका जमाने दे ए रंग सारे तेरी खातिर बनाए ने फरख भाई अगर हो सके तो यो जमाने ने रंग दा सोना जमाने दे ए रंग सारे तेरी खातिर बनाए ने मेरा अल्लाह कहता है ओ मेरे नबी जमाने दे ए रंग सारे तेरी खातिर बनाए ने मैं आसमाना दे चन तारे हाय हाय मैं आसमाना दे चन तारे तेरी खातिर बनाए ने। सुनिएगा महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान क्या है शायर कहता है मैं तेनों अंबिया विच भेजिया है सब तो आखिर ते मैं तेनों अंबिया विच भेजिया है सब तो आखिर ते मगर अंबिया सारे तेरी खातिर बनाए ने एक बार तुम सारे आखो सुभान अल्लाह मगर अंबिया सारे तेरी खातिर बनाए ने जमाने दे ए रंग सारे लोगो जमाने दे ए रंग सारे तेरी खातिर बनाए ने। सुनिए अपने नबी निशान तेरी खातिर मैं विच कुरिया ने दे कसमा विचाया ने हाय हाय वज़ुहा वल्लैली इज़ा सजा जरा पढ़ो कुरान नबी की मोहब्बत में ना इश्क नबी पैदा होगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान सुनिए रब फरमाते हैं ऐ मेरे प्यारे तेरी खातिर मैं विच कुरिया ने दे कसमा विचाया ने ते इस कुरिया ने दे पारे तेरी खातिर बनाए ने जमाने दे ए रंग सारे तेरी खातिर बनाए ने।
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन पहाड़ पे चल रहे हैं, अबू बकर भी है, उमर भी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है। ओद पहाड़ पे यूं चहल कदमी कर रहे हैं, सिलसिला आया, ओद पहाड़ हिलने लगा। मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस्मान भी साथ थे, फरमाया क्यों हिल रहे हो ओद पहाड़, क्या तुझे पता नहीं कि तेरे ऊपर एक नबी चल रहा है और तेरे साथ एक सिद्दीक और दो शहीद चल रहे हैं। जरा सुनिए, अबू बकर और उमर, अबू बकर और उमर यहां मिलेगा, हदीस में साथ साथ जुड़े हुए मिलेंगे। जरा सुनिएगा शान, अबू बकर उमर नल देख के मैं दो सिद्दी तेरी। अल्लाह फरमाता है, ओ मेरे नबी, जो तेरे साथ मोहब्बत करेगा मैं उसको भी अपने करीब कर दूंगा, तेरे साथ जोड़ दूंगा। अब बकरों मर नल देख के मैं दोस्ती तेरी, मैं तेरे यार रोजे बिचे तेरी खातिर सुलाए ने, मैं तेरे यार रोजे बिच तेरी खातिर सुलाए ने, जमाने दे रंग सारे तेरी खातिर बनाए ने। सारे मिलकर कह दो, जमाने दे तेरी खातिर बनाए ने, आसमाना दे रंग तारे, आसमाना दे चन तारे तेरी खातिर बनाए ने, मेरे महबूब जमाने दे ए रंग सारे तेरी खातिर बनाए ने। नाट मड़े नबी नी शान बयान करना, यो कोई रिवाज रसम और कन्ना ना चस्का ना होना, यो बहुत बड़ी इबादत ही। अल्लाह ने कसम जहीर जाजू, जिसले अस इत्थे बैत नातों शुरू करने हैं ना, ता अल्लाह ने नूरानी फरिश्ते हदीस विच अशना, जिस मजलस ने विच अल्लाह और अल्लाह ने नबी ना तज़किरा होसी, अल्लाह ने नूरानी मखलूक इस मजलस विच अच्छी तरह बैठ रहनी, किल्ला तक बैठी रहनी, जब तक अस बैठे रहने हो, यो तज़किरा करने रहने हो, जब तक इस मजलस की कोई गीबत ना करे, कोई गुनाह ना कम ना वह ना, वो फरिश्ते बैठे रहने, सुनने रहने, सुनते रहने, आखिर तक बैठे रहने, और आखिर जब गशने ना टाइम होना ना, तो अल्लाह ने बारगाह ने भी सारी हिस्ट्री सुनाने होते, जी क्या क्या करने से, जहीर चाचू क्या करने से, मैं क्या करना से, नुमान भाई क्या करने से, भाई काजिम भाई क्या करने से, ये सारी हिस्ट्री पेश होनी भी, और फिर आखिर ने अल्लाह क्या आने सुनिया सारी खुशखबरी, अल्लाह क्या आने असने पूरी दुनिया ने भी बैठे हुए लोग असनाल इस मजलिस ने हिस्सा बने हुए, कोई अमेरिका च बैठा हुआ, कोई जापान बैठा हुआ, कोई दुबई बैठा हुआ, कोई शारजा बैठा हुआ, वो सारे इस मजलिस में हिस्सा है, सारे सुनो। फरमाया अल्लाह फरमाने, ओ मड़ियो फरिश्तियो, ए मजलिस इतनी चंगी सी ना, इसने विच बेने अले जितने लोग से मैं सारिया ने बख्शिश ना ऐलान किया, तू सारे गवाह बनी गो इंशाल्लाह, यह मजलिस इतनी कीमती भी। और हदीस भी जाना, फरिश्ते आखने अल्लाह जी, उत्थे एक बंदा तो इे जब आया सा कि तुसा इतने डोगे च बैठे हो, आखिर लोग क्या करने, अस भी जुड़ी पे हाँ इवें बैया। अल्लाह फरमाने, या मजलस मड़ी निस्बत नहीं, मड़ी नबी नहीं निस्बत नहीं, इतनी चंगी असी जड़ा इवें भी अच्छी बैठा, मैं उसने भी गुनाह माफ फरमाई छोड़े। तो इस मजलस ने बिच अस जिन्हें तस्करे करने हाँ, अल्लाह पाक उन्होंने बरकत असनी इस मजलस के बिच भी अस की अता फरमा सन। मैं यो अशरा फारूक हुसैन, अशरा फारूक हुसैन, तो अस दोए ने दोए असा ने, असन या जहीर चाचू ना जड़ा यो पैगाम आ ना, यो मोहब्बत ना पैगाम आ, यो तोड़ ना जहीर चाचू ना इस पैगाम ना, मोहब्बत ना यो जोड़ना पैगाम आ, इसने ऊपर लिहाजा सा सारे पैगाम यो देसा कि सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अनहु हो, वो भी असने ईमाना ने हिस्सा है, सैयदना हुसैन इब्ने अली 10 मुहर्रम ने शहीद है, वो असने ईमाना ने हिस्सा है, असने ईमाना ने अस्ता ही नत्ता नहीं मोहब्बत जरूरी भी, किसे ऐसने भी मोहब्बत काटो सी ते ईमान खतरे चला गए सी। इस अस्ते मैं दानी अजमत पेश करना गया, सो सारे हजरात बड़ी तवज्जो ना सुन सो, सैयदना फारूक आजम नी अजमत जरा एक मुख्तलिफ अंदाज ने, बैतुल्ला बैतुल्ला इस तरह ऐसा
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा दाएं बाएं गच्छी तरह नमाजा पढ़ने से बैतुल्ला च नमाज नसे पढ़ी सकने। बैतुल्ला ने विच 360 बुत रखे हुए से, यो हाल सा। इस हाल ने विच शायर अपने तखयलात ने विच बैतुल्ला कोल गशना और बैतुल्ला की गच्छी आखना, मैं रब ते करे तू पुछ आए। पंजाबी भी समझ अच्छी सी उम्मीद ही। मेरा रब दे कर तो पूछे आए, मेरा रब दे कर तो पूछे आए, तेरा दर किसने खुलवाया है। मेरा रब दे कर तो पूछे आए, मेरा रब दे कर तो पूछे आए, तेरा घर किसने खुलवाया है। तेरे बिच 360 बुत हैं, तेरे बिच 360 बुत हैं, तेनू के आजाद कराया है। तेरे बिच 360 बुत हैं, तेरे बिच 360 बुत हैं, बता तेनू के आजाद कराया है। मेरा रब दे कर तू पूछ आए। अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुलाफे काबा पोड़ी दे दुआएं करने, रोई रोई ता दुआएं करने। जरा सुनिया शायर आखना, तेरा पकड़ गुलाफ रसूलुल्लाह ने रो के रब तू दुआ की थी, तेरा पकड़ गुलाफ रसूलुल्लाह ने रो के रब तू दुआ की थी, रहमत आलम दी पूरी मंजूर जात खुदा की थी। आया उमर ते खुले गया दर मेरा, ओ कहता है बैतुल्ला, आया उमर ते खुले गया दर मेरा, आया उमर ते खुल गया दर मेरा, होया कुफर दा खूब सफाया है। मैं रब दे कर तू पूछ आए, मेरा रब दे कर तू पूछ आए। और सुनिएगा, बड़ी देर तू बाद उमर आके मेरे बिच आजान दिवाई। हजरत उमर जिस वक्त इस्मान लाए, इस्लाम लाए, सहाबा दाएं बाएं जाने लगे, उमर फरमाने लगे, ओ मेरे महबूब में ईमान ले आया हूँ, कहीं आपके सहाबा नाराज तो नहीं होंगे, दाएं बाएं जा रहे हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को मेरे महबूब ने फरमाया, उमर तेरी बरादरी और कुंबे वाले हमें बैतुल्ला में नमाज नहीं पढ़ने दे रहे, सहाबा छुप छुपा कर नमाज पढ़ने जा रहे हैं। शायर मंजर कशी करता है, बड़ी देर तो बाद उमर आके, बड़ी देर तो बाद उमर आके मेरे बिच आजान दिवाइए, मेरे बिच आजान दिवाइए। फिर सारे सहाबा नू आका है, है। फिर सारे सहाबा नू आका आप आके नमाज पढ़ाइए, आके खुद नमाज पढ़ाइए। तकबीर दा नारा मेरे बिच, तकबीर दा नारा मेरे बिच, हजरत उमर लवाया है। तकबीर दा नारा मेरे बिच, अज हजरत उमर लवाया है। मैं रब दे कर तू पूछ आए। और इस नज़म का आखिरी शेर पेश कर रहा हूं, तवज्जो दीजिएगा। बैतुल्ला जिसको अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह के हबीब के सहाबा ने इतनी मेहनतों के साथ आज़ाद करवाया, आज मैं भी उम्रे पे जाता हूँ, अल्लाह सबको ले जाए, अल्लाह हम सबको जमा फरमाए। बैतुल्ला जाते हैं, उसकी अजमत करते हैं। शायर कहता है, बैतुल्ला कहता है, मैं ते जेड़ा पहली नजर पावे, मैं ते जेड़ा पहली नजर पावे, हो
जान दे जुर्म खत्म सारे, हो जान दे जुर्म खत्म सारे, हो जान दा पाक गुनावा तो, हो जान दा पाक गुनावा तो, कर माफ देंदा रब गफारे। ए सदका उमर दी जुर्रत दा, ए सदका उमर दी जुर्रत दा, ए सदका उमर दी जुर्रत दा, ए पाक मैनू फरमाया ए, मेरे रब दे घर तू पुछया ए। सैयदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु निशान और आखिरी अशार जड़े मड़े वे और सैयदना हुसैन इब्ने अली निशान भी चे इस मरिया के सहाबा और अहले बैत दो असने ईमाना ने हिस्सा है तो कि असा बराबर ईमाना ना हिस्सा समझने आ और ईमाना ने अस्ता जरूरी समझने आ अहले बैत और सहाबा नी जिसले मोहब्बत कटसी तो ईमान कटसी लाजमी गल दी इस अस्ते तो कि सलाम पेश करने आ। आखिरी शेर ए जड़े मैं पेश करन लगाया हजरत हुसैन इब्ने अली निशान विच जरा सुनिया शायर आखना जेदी चमक तो जहान चमके हुसैन उस शिनी दा नाए, जेदी चमक तो जहान चमके हुसैन उस रोशनी दा नाए, लोगो जेदी चमक तो जहान चमके हुसैन उस रोशनी दा नाए, सखावता जिस तू खैर मंगन है, है। कौन हुसैन सखावता जिस तू खैर मंग कन हुसैन उस सखी दनाए, सखावता जिस तू खैर मंगन हुसैन ऐसे सखी दनाए, हुसैन ऐसे सखी दनाए। जरा सुनिएगा ना करबला का मग़्ज़ पेश करने लगा हूँ यजीद बागीत बैत यो किंज कबूल करदा अजीब गले। यारो आज का थोड़ा सा ईमान रखने वाला ना बातिल के सामने कभी नहीं झुकता। क्यों साकिब भाई? बातिल के सामने झुकना ये ईमान और इस्लाम नहीं है, ये कुफर का शेवा होता है, ये मुनाफिकीन का शेवा होता है। हुसैनी पैगाम और ईमान और इस्लाम का मगज़ और रूह ये है जो पेश करने जा रहा हूं। यजीद बागी दियो बैत कबूल करदा अजीब गले, हुसैन जहरा दलाल सोना, हुसैन जहरा दलाल सोना, हुसैन खूने अली दनाए, हुसैन जहरा दलाल सोना, हुसैन जहरा दलाल सोना, हुसैन खूने अली दनाए, जेदी चमक तू जहान चमके, जेदी चमक तू जहान चमके, हुसैन उस रोशनी दनाए। और सुनिएगा वो लोग सोचते हैं और पूछते हैं और देखते हैं क्या करबला वाका वाकया हो गया है, मेरे महबूब के घर वालों को शहीद कर दिया गया है, हुसैन इब्ने अली की गर्दन को काट दिया गया है, लेकिन सुनिएगा हक मिटता नहीं, जब कोई हक के साथ मरता है तो वो मरता नहीं, मर के ऐसा जी उठता है कि दुनिया को जगा छोड़ता है। जरा सुनिएगा शायर कहता है निशान दुनिया तो मिट गया है, निशान दुनिया तो मिट गया है, यजीद दुनिया तो मुक गया है, यजीद दुनिया तो मुक गया है, हुसैन दा नाम अज भी जिंदा, हाँ हुसैन दाना मैं अज भी जिंदा, हुसैन दाना मैं अज भी जिंदा, हुसैन जिंदगी दनाए, हुसैन ते जिंदगी दनाए, जिदी चमक तू जहां।
कह दो जेदी चमक तू जान चमके हुसैन उस रोशनी दनाए सखावता जिस तू खैर मंग हुसैन ऐसे सखी दनाए माशाल्लाह जी कारी इफ्तिखार साहब अल्लाह पाक जिंदगी बरकत करैया और साढ़े टाइम माशाल्लाह काफ़ी टाइम हो चुका वा और मैं आज इंतहाई कारी साहब जिस तरह तुसा साकिब भाई आया कि साकिब भाई नौजवानों ने तब्दीली ना एक अल्लाह ताला उन्हें की जरिया और खुद भी अल्लाह पाक ऐसे नौजवान जड़े इनकलाबी नौजवान मैं साकिब भाई की अपनी बैठक नंबर 17 अशने पर खुश आमदीद आखने और उन्हें की आखसा कि माड़े पहाड़ी जुबान असानी पहचान ने ग्रुप वाले आस्ते जरा अपने ख्याल माशाल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मैं सारे तो पहले तो जेर चाचू ने शुक्रिया अदा करना है और नाल में उन्हें की मुबारकबाद भी पेश करना है एक खूबसूरत प्रोग्राम सजाने में एक बहुत अच्छा और खूबसूरत सिलसिला है जोड़ा सड़ी जुबान ने बेसिकली शुरू किया गया जिसी सारी गुफ्तगू भी सड़ी जुबान पहाड़ी जुबान ने भी होनी जी सड़ी जुबान ही बहुत खूबसूरत मजलस सी बहुत मज़ा आया जितने भी सड़े दोस्त से इसने भी मैं काफ़ी देर ना बैठा उन्होंने की सुनना से बहुत खूबसूरत कलाम पेश किया गया और यकीनन इस तरह नहीं जड़ी मजलसा होनी उन्होंने पर फरिश्ते नाजल होने और अल्लाह ताला नहीं रहमत नाजल होनी और इखलास के नाल जड़े लोग इसकी अटेंड करने वो जिस वे उठने तो उन्होंने गुनाह अल्लाह ताला सारे बख्शी छोड़ने जड़ा मुहर्रम नहीं मुनासबत नाल यकम मुहर्रम और इस्लामी जड़ा साल आ उसनी मुनासबत नाल ये प्रोग्राम आ ते इस पर बड़ी तफसील नाल गुफ्तगू की बहुत सारे अहबाब की अहमाद भाई की नुमान भाई भी की कारी साहब और बाकी अहबाब भी दरमियान ने भी शायरी ने भी और अपनी गुफ्तगू ने भी खराज अकीदत पेश किया इस्लामी तारीख ने उन्होंने दो बड़िया हस्तियाँ की जिन्होंने शहादत इस महीने ने अंदर हुई और बाकी भी जड़ी एक तारीखी हैसीयत ही मुहर्रम उल हराम ने वह भी साढ़े सामने आई मैं थोड़ी जी गुफ्तगू अपनी करसा हज़रत उमर रजी अल्लाह उन्होंने हवाले न असा फजाइल व मनाकब पर गुफ्तगू करने हैं बहुत ज़्यादा और होनी चाहिए वह भी बाइस सवाब भी है और वह सवाब नहीं नीयत नाल असा करने हैं वह होनी चाहिए लेकिन इसने नाल नाल वह तारीख नहीं जड़ी एक बहुत बड़ी शख्सियत सी उस पहलू की कदे नज़रअंदाज ना करना चाहिए असा यह चीज़ भी सामने पेश करा कि गैर जानबदार जड़े मुसन्निफीन ए और हिस्टोरियन या तारीखदान है और जिसल हज़रत उमर रजी अल्लाह उन्होंने जड़े कारनामे है उन्होंने जड़िया इसलाहत या उन्हें रियासत इस्लाम ना जड़ा निज़ाम चलाया वो कोई बादशाह नहीं से वह खलीफा से और उस हैसीयत ना उन्हें जड़ा एक निज़ाम चलाया दुनिया हैरान रही गई उस पर और यकीन मनना सिकंदरे आजम साढ़े सामने जिक्र किया गया ना सिकंदरे आजम ना सिकंदरे आजम कोई चीज़ भी नहीं सी हज़रत उमर रजी अल्लाह उन्होंने जड़ा कुछ किया सिकंदरे आजम उसने मुकाबले ने कुछ भी ना तो दोनों कंपैरिजन करी कि ना और चूंकि माड़ा सब्जेक्ट भी पॉलिटिकल साइंस हिस्ट्री और गवर्नेंस माड़ा सब्जेक्ट आ इसनी हैसीयत ना हज़रत उमर जड़ा जो कुछ किया या जड़ा उन्होंने कंट्रीब्यूशन या मैं थोड़ी जी तुसाने सामने रखसा और फिर मैं अपनी गल की वाइंड अप करसा बहुत बड़े अपने वक्त के लीडर और रूलर से ऐसे रूलर से कि जड़ा दुनिया भी बहुत कम देखने ने भी चाहिए जो लोग मयसर आए और इस्लामी तारीख उस तो बाद हुआ जब कोई हुक्मरान ना देखा और हिस्टोरियन और तारीख दाना या गल आखी के कदा एक उम्र मुसलमानों की और लभी गशना तो शायद दुनिया ने भी सिर्फ मुसलमान है होने वा और दुनिया ने भी सिर्फ इस्लाम है वह वा हज़रत उमर रजी अल्लाह उन्हों सन हिजरी ने जरा इजरा किया हज़रत उमर किया अपने दौर ने अंदर हज़रत उमर जेल ने तसव्वुर दिता मौजन जड़े होने से मसाजिद ने उन्होंने तनख्वाहियाँ मुकर्रर कीतियां ने फर्स्ट टाइम मस्जिद ने भी रोशनी ना उस टाइम ने भी इंतजाम करवाया ने पुलिस ना महकमा बनाने ना जड़ा क्रेडिट गशना हज़रत उमर रजी अल्लाह उन्हों की गशना इस तरीके नाल आपाशी ना निज़ाम नहरा ना निज़ाम उस टाइम ने भी जारी करवाया ने मुकम्मल अदालती निज़ाम नी जड़ी शुरुआत सी हज़रत उमर ने दौर थी हुई एक मुकम्मल जड़ा पूरा प्रोसीजर ने नाल अदालत ना निज़ाम आना जड़ा जदीद मुल्कों ने भी रहे जा इसना आगाज उत्थों आया फौजी छावनियाँ भी बनाइया ने और रेगुलर आर्मी बनाई ने फर्स्ट टाइम रेगुलर आर्मी हज़रत उमर रजी अल्लाह उन्हों इसना एक कॉन्सैप्ट पेश किया अच्छा इस तरीके नाल जड़े दूध पीने वाले बच्चे है
माजूर है बेवाइया और बेआसरा लोग है उन्होंने वजीफे उन्होंने उस टाइम ने मुकर्र किए जे अज जड़ियाँ वेलफेयर स्टेट या ना जड़ियाँ फलाही रियासत ही उन्होंने अंदर जो तसव्वुर आ ये हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु पेश किया। अच्छा इस तरीके नाल सरकारी हुक्मरान सरकारी उहदे दौरान और जड़े उस टाइम ने वाली से या माल से उन्होंने की असासे डिकलेयर करे ना जड़ा तसव्वुर सा हज़रत उमर दिता कि भाई एक बंदे हुकूमत या एक अहुदा ज्वाइन किया तो उस कोल केड़े केड़े अहुदे से और वो छोड़ना तो उस कोल कह के सा ये आप सल्ला आप रज़ी अल्लाह अन्हु एक अकाउंटेबिलिटी ने तसव्वुर पेश किया और जिन्हें लोगों को असासे ज़्यादा होने से जड़े अपने इख्तियारात ना नाजायज़ फायदा उठाने से उन्होंने अकाउंटेबिलिटी होनी सी उन्होंने एहतसाब होना सा ये तसव्वुर हज़रत उमर पेश किया। अच्छा बेइंसाफी करने ले जड़े जज से उन्हें की सज़ा देने ना अमल भी शुरू किया जड़े उस तो पहले कोई तसव्वुर इस चीज़ नवी ने सा जड़ी हुक्मरान क्लास या जड़ी रूलिंग क्लास सी उन्होंने अकाउंटेबिलिटी और एहतसाब ना निज़ाम शुरू किया ने उन्होंने एक गवर्नर जड़े से उन्होंने किसी बेगुनाह की कोड़े मारे तो उन्होंने तारीखी एक जुमला हज़रत उमर आख्या सा जड़ा अज ने दौर ने विच जड़ा याद रखे ने काबुल आ कि मावां तो इन्होंने जड़े बेटे से इन्हों की आज़ाद जमया सा तुसां कहदे थो इन्हों की गुलाम बनाना शुरू किया ये तारीख ने विच जुमला हमेशा सुनहरे अल्फाज विच लिखा गया सी और दुनिया ने कोई भी हुरियत नहीं तारीख ही उसने माथे ना जुमर आ ये जुमला रातें की जागने से और तजारती काफलियानी चौकीदारी करने से और ऐसे हुक्मरान से जड़े अदल करने से और यह गल आखने से कि अगर फरात ने किनारा एक कुत्ता भी अगर कदा भुखा मरी गशा तो उमर को उस को पूछा गया इतनिया एक इस हवाले ने नाल मसाला ही इतनिया एक स्टोरीज या कहानियां ही कि जड़ियाँ कदा सुना गए पे कब तक कई घंटे और कई दिन उस चीज़ दस चाहिए और इन्होंने यो फरमान किया कि कौम ना जड़ा सरदार आ और कौम ना सच्चा खादम होना बेसिकली हुक्मरानी जड़ी है वह किसी अहदे ना या वह किसी किसी तुसां यो आखो कि किसी बड़ेपन ना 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 वो इस चीज़ ना ना आ कि जड़ा कौम ना खादम आ कौम ना किसी अहदे पर बैठा हुआ उस ना सर्वेंट आ उस ना खिदमतगार आ और अपने अमल नाल यह चीज़ दसी ने सिर्फ तकरीर ने की है सिर्फ गुफ्तगू ने की उन्हें दसिया कि किस तरीके नाल कौम ना खिदमतगार होना एक ऐसा हुक्मरान के जिसने दस्तरखान उपर कद दो साल ने रखे गए एक ऐसा हुक्मरान के जड़ा जमीन उपर सिर ने थले ईट रखी तो सही गशना सा जड़ा सफर ने दौरान जिथे नींदर रशनी सी तो उपर चादर तानी तो सही गशना सा और दुनिया दिया बड़िया सुल्तनत ने जिस वे एम्बेसडर या सफारतकार उस सुल्तनत गशने से तो लोगों को पुछने से कि असा इस इतने ना जड़ा हुक्मरान उस वाल मिलना चाहते हैं तो लोग उन्होंने कहने से कि वह फलानी जगह ने बच या तो ऊंट मोड़े की लगे हुए या फलानी जगह ने बच एक दरख्त ने थले जड़ा बंदा पैबंद लगे कपड़े लाई तो सुता वा वो इतने ना हुक्मरान आ जिस वे मिलने से तो हैरान रही गशने से कि किस तरह ना आदमी आ जड़ा इस इतनी सादगी नहीं हालत ने बच बही मदीने ने इस बस्ती ने बच बही तो 22 लाख मुरबा मील ना निज़ाम चलाना और ऐसे अंदाज ने भी निज़ाम चलाना कि दुनिया से एक मसाल बनी गशनी ये हज़रत उमर ने वह कारनामे है जेडे असा की अपनी नौजवान नसल की दसने भी चाहिए और नाल नाल उन्होंने अंदर यो जज्बा भी पैदा करना चाहिए कि ये निज़ाम जड़ाया ये आज अगर कदा मगरब ने सैकुलर और गैर इस्लामी रियासत कदा नाफज करनी उमर ला ने ना नाल असं की क्या प्रॉब्लम ही है असं की क्या मसला है जब तक असं की तारीख ने इस पहलू की पढ़ाया ना किसी जब तक असं की वो कारनामे दसे ना किसे जब तक उन प्रिंसिपल्स और उन उसूलों जिन्होंने बुनियाद रे कि इस्लामी रियासत उठाई गई बनाई गई और उसका निज़ाम चलाया गया वो असं की ना दसया किसी सड़ी नवी नसल की ना दसया किसी उस वक्त तक ये इस निज़ाम है जड़ा एक वो निज़ाम है नो आबादियाती निज़ाम कॉलोनियल निज़ाम जड़ा बरतानिया जड़ा उसने मुल्क भी ना चलना यो ही दसा मैं तुसा की असा निज़ाम की आखने ना कि मगरबी निज़ाम मगरब ने भी जो निज़ाम ने जरा असा इतने दिखे लगे हुए हैं ये उन्हें एक कानूनी चलाए ऐसा बनाया था कि इन लोगों ने अंदर इन्हें की इतना जलील अखबार किया गया है और इतना जबर इन्हों पर मुसलत किया गया है कि इन्होंने अंदरा हुरियत और आज़ादी मरी गया है ये वो निज़ाम आ और असा इसकी जब तक पढ़ सना असा इस निज़ाम बाहर ना निकली सकने हुरियत और आज़ादी ने वो तसव्वुर जरा हज़रत उमर पैदा किया उसना जरा एक पीक और उरूज आना वह असा की फिर हज़रत इमाम हुसैनी शहादत ने भी मिलना मैं आखिरी कलमात ही अदा कर सा कि जी सरकारी साहब गल की थी कि जिस इंसान ने अंदर ईमान है ना वो झुकी ना सकना जिसने अंदर ईमान नहीं रत्ती भी मौजूद ही वो तागूत ने अगे वो जुल्म ने अगे अपने घुटने ना टेकी सकना वो उसने सामने खड़ा हो गशना और इस चीज़ ने भी बाज़ औकात परवाह ना करना कि इसका अंजाम क्या हो सी माड़े नाल तो 60-70 लोग और माड़े अपने कुंबे कबीले ने लोग है और दूसरी तरफ एक बहुत बड़ी सुल्तनत और एक बहुत बड़ा एक तबका या और एक रेगुलर फौज ही और लखा हज़ारों लोग है उन्होंने खिलाफ में खलता हुआ त
तो इसका नतीजा क्या उसी वो इसी ना देखना और इस चीज़ की देखना कि माड़ा जड़ा नैरेटिव आ माड़ा जड़ा बयानिया आ और जिस एक निज़ाम जड़ा अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोड़ी के से और जिसकी खुलफाए राशिदीन जारी किया था और उसकी चलाया था वो निज़ाम उनका लपेटन होगा तो माड़ी गैरत किस तरीके ना यह चीज़ जवाब दे सकनी कि मैं सिर्फ अपनी जान बचाई नहीं गला मैं झुकी गछा और मैं उतें सरेंडर और कंप्रोमाइज करी गछा मैं यह चीज़ ना करना और उसका नतीजा यो निकलिया कि उन्हें शहादत कबूल की लेकिन झुले झुके ने और इस हस्ते पर इकबाल आख्या कि कतले हुसैन असल में मर गए यजीद है इस्लाम जिंदा होता है और करबला के बाद मैं अल्लाह ताला को यो दुआ कर सा इख्तिताम ने कि अल्लाह ताला ने अंदर वो हुसैनियत ना मादा भी पैदा करे कि असा ने अंदर हुरियत और आज़ादी उठे और हजरत उमर रजी अल्लाह उन्होंने जड़ा निज़ाम आ उस निज़ाम ने क्या मस्त है साढ़े अंदर एक स्पिरिट और एक साढ़े अंदर रूह पैदा करे ताकि असा इस गुलामी ने निज़ाम की त्रोड़ी तो एक ऐसे निज़ाम की तरफ गच्छा कि दुनिया असा की फॉलो करे और उसका मॉडल पेश करें। बहुत शुक्रिया माँ के एक तो माँ की शान की रिक्वेस्ट आई है कारी खार साहब से तनवीर साहब पढ़ेंगे मिलिन अकमा और ये बच्ची भी कुछ पढ़ना चाह रही है और टाइम जी भाई गला से माशाल्लाह बहुत ज़्यादा बहुत खूबसूरत बहुत खूबसूरत कलाम असा सुनी चुके हैं बाकी बस इन द एंड ऐसा शुक्रिया अदा करना चाहना है खूबसूरत कलाम जड़ा ऐसा कारी साहब पेश करने और उसने नाल जड़े बाकी साथी है अजना त्याड़ा जी बहुत कीमती और बड़ा ज़रूरी है कि फर्स्ट महरमुल हराम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत ना त्याड़ा तो असा सारे की इस चीज़ की देखना चाहिए कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ने अपनी ज़िंदगी किस तरह गुजारी इंसाफ नाल जुल्म के खिलाफ और जड़ा अजकल हालात असा ने चलने असा कोशिश करनी चाहिए कि उस इस्लाम ने तालीमात ऊपर जुल अमल पैरा हुआ जिस तरह हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा चले और महरमुल हराम ने सिर्फ खाली 10 दिन नहीं असानी यो नहीं होनी चाहिए कि अफसोस और दुख बल्कि असाना दीन इस्लाम कुर्बानी नहीं लंबी तारीख ही तो असाना पूरा साल इस तरह होना चाहिए कि जिस तरह ये कुर्बानी ने लाजवाल सिलसिला चलया और शहादत ते हुसैन जड़ी असा ने सामने तो इसनी मिसाल सामने रखी तो असा जिंदगी अपनी गुजारा अल्लाह ताला असा सारे की अच्छा और बामल मुसलमान होने की तौफीक अदा फरमाए तो बहुत शुक्रिया तुसें सारे ना तो बहुत शुक्रिया कारी साहब तुसें ना बहुत बहुत अच्छे होता है बहुत दिली खुशी होनी तो बाकी तुसें नाल जड़े भाई है बहुत शुक्रिया अस्सलाम वालेकुम हर साहब 1.5 घंटे तो ऊपर लाइव प्रोग्राम चली गया थोड़े जे अशार मां निशानों पर और उसके बाद दुआ करवाओ जी वैसे टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका फरमाइशा इतफाक नाल हर बारी रही है इशनियाँ होनी अल्लाह पाक चले इस मदरसी कबूल फरमाए आखिरी एक शेर पेश फरमाए फिर दुआ करने इंशाअल्लाह अज़ीज़ शायर आखना चल जदों चौवा पासे गम दी हवा उस वेले कमया दी माँ दी दुआ उस वेले कमया दी माँ दी दुआ जन्नत जे ढूंढने होवे तैयार फिर जन्नत जे ढूंढने होवे तैयार फिर खाकियों दे पैरां दी खाकियों दे पैरां दी तू सुरमा बना खाकियों दे पैरां दी तू सुरमा बना चल जदों चौवां पासे गम दी हवा उस वेले कमियां दी अरमां दी दुआ या बच्ची असने कोल बैठी है भी इसी खाईशी मड़ी हाजरी भी हुई अच्छा है पेश फरमाइश मैं तो उम्मती हूँ ए शाहे उमम कर दे मेरे आका अब नजरे करम मैं तो बेसहारा हूँ दामन भी है हाली हाली नबियों के नबी तेरी शान है निराली मैं तो उम्मती हूँ ए शाहे उमम
अब नजरे करम गम के हंदेरू ने घेरा हुआ है आका दुश्वार जीना मेरा हुआ है बिगड़ी बना दो मेरे ते बाके वाली बिगड़ी बना दो मेरे ते बाके वाली नबियों के नबी तेरी शान है निराली मैं तो उम्मती हूँ ऐशाए उमम कर दे मेरे आका अब नजरे करम जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन असा दुआ करने जितने आए मेहमान हैं उन्होंने शुक्रिया भी अदा करने हैं अल्लाह पाक सारे ने जिंदगी की बरकत अता फरमाए दुआ सो करवाओ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما اے ہمارے اللہ جتنی بھی مجلس سجی ہے تیرے نام پر اے اللہ تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اے اللہ تیرے گھر والے اہل بیت حضرت حسن حسین ابن علی اے اللہ بالخصوص خلیفہ دوم سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں جو کچھ کہا گیا اللہ جی قبول فرما لے اے اللہ اس پر عمل کی توفیق عطا فرما جو کچھ سنا اس پر عمل کی توفیق عطا فرما ہماری اس مجلس کو اس مجلس کے شرکا کو بہترین جزائے خیر عطا فرما پوری ٹیم کو اے اللہ بہترین اپنی شان شان بدلہ عطا فرما ہماری دعا قبول فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین दुनिया भर में देखने वाले भरा यकीन करो कि क्या करा आज भी फिर कमेंट्स ने जवाब नहीं दे सकिया हालांकि पूरा प्रोग्राम यू आई करी था ऐसे कि तमाम कमेंट्स ने जवाब दे सा लेकिन कमेंट्स ने जवाब ना दे सकिया मैं समझना ये है कि मड़े अल्लाह निशान देखो कि मौसम देखो धुंध देखो चौल पे यही देखो और करम कोर्ट ने जबा कोला में ग्राउंड ने कोला जबा बिचा इंशाल्लाह अगले जुमे चूंकि नौ मुहर्रम उल हराम ना तिहाड़ा उसी मैं उस रोज़ भी इस तरह एक दीनी प्रोग्राम ला लें इंशाल्लाह फिर आदर खदमत अपने रिपोर्टर साहिब अब्बासी आज चूँकि उसकी को कम सा तो नाच सकिया अपने फरख हजीज़ अब्बासी और अपने पूरी पौड़ी जुबान असने पहचाने ग्रुप ने टीम नाल इंशाल्लाह अगले जुमे फिर मैं आदर खिदमत उसा उस तो पहले मैं कट जाए जाए उसमें तुम्हें इश्तिहार इंशाल्लाह दसा देखने सुनने वाले सारे उन्हें पुराना शुक्रिया और कमेंट्स न पढ़ने न पर मदरत उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला अगले जुमे तक फिर अपने इस प्रोग्राम नाल इस तरह मंडल जुड़े रहो बहुत शुक्रिया इन्हें सारे हालात वाकयात नाल ज़हीर अहमद अब्बासी करमकोट ग्राउंड मरी